वालेकुम नाजरीन आज आपकी ख़िदमत में एक मनकबत पेश करूँगी इंशाल्लाह ये मनकबत मैंने अल्लाह ताला से फ़रमाइश करके मांगी थी एक दिन मैं बैठी हुई थी पता नहीं किन ख़्यालों में मेरा ध्यान अल्लाह ताला की तरफ से फ़रमाइश के लिए चला गया मैंने अल्लाह ताला को ऐसे मुखातिब किया जैसे कोई बहुत करीब तरीन दोस्त को मुखातिब करता है मैंने कहा ला मुझे एक मनकबत दे दो मौलाली की शान में जिसे मैं गाऊंगी, पढूंगी नहीं गाऊंगी, महफिलों में गाऊंगी। अगर मेरी ये फरमाइश जायज़ है तो दे दीजिए नहीं जायज़ ना जायज़ है तो मना कर दीजिए अल्लाह ताला ने मुझे उसी वक्त ये मनकबत अता कर दी मनकुन तो मौला फहाज़ा अलू मौला की बहर में और मुझे इस बात की बहुत ख़ुशी हुई कि जब मैंने ये कह कही उसके बाद अनगिनत ऐसी महाफिल में मेरा जाना हुआ जहाँ अल्लाह ताला ने मुझे ये पढ़ने की भी तोफ़ी फ़रमाई शुरू कर, करने से पहले दुरूद पाक बसमान रहीम اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد واجعل فرجهم بسم الله الرحمن الرحيم बहर तो वही है पहली जो सदियों से चली आ रही है मनकुन तो मौला फ़हाज अली मौला बाकी मेरा जो कलाम हैदीर खुम का मैदान और सवा लाख का मजमा बलाए शुतर खुतब आख़िर के लिए आए नबी हैं हम राह अली हैं फरमाया नबी ने अर्श ओला से अभी आया है फरिश्ता लाया है न जिसमें है लिखा मन कुन तो मौला पहाज मौला फरमान खुदा बंद है मैं सबको बता दूं और तुमको सुना दूँ देखिए बताया ग़ायब को जाता है सुनाया हाजिर को जाता है तो जो हाजी वहाँ पे जमा किए गए थे ख़ुतबे के वक्त उस वक्त ये सुनाने का सीखा है और जो कहा गया कि इसे वो भी कीजिए यानी जो जा चुके हैं उनको बताइए और ज़माने को बताइए फरमान खुदा बंद है मैं सबको बता दूं और तुमको सुना दूं जिसका मैं मौला अली उसका भी है मौला जिसका मैं मौला अली उसका भी है मौला जिसका मैं मौला जिसका मैं मौला जिसका मैं मौला अली उसका भी है मौला अली मौला अली मौला अली मौला अली मौला मनकुन तो मौला फली रब अकबर ने कहा ये रब अकबर ने इसे है चुन लिया मैंने इसे है चुन लिया मैंने इसे है चुन लिया मैंने अजल के रोज से ही देख लो अपना वली अपना वली अली मौला अली मौला अली मौला, अली कुन तो मौला, अली। मौला फा अली उन मौला सितारा सजदा करता है सितारा सजदा करता है जना बे फातमा जहरा चौखट पर तुम्हारे अकद की खातिर मिली है जोज में बिनते पैंबर और शौहर हैं अली मौला अली मौला अली मौला अली मौला मेरे मौला मेरे मौला मेरे मौला मेरे मौला मन कुन तो मौला फालिय मौला मैं मुश्ताक़ ज़ियारत हूँ मेरे मौला तुम्ही जानो मैं बांदी सै की हूँ मेरे मौला तुम्ही जानो मेरी बिगड़ी बना दो तुम मेरी बिगड़ी बना दो तुम मुझे अब तो बुला लो तुम मेरे मौला मेरे मौला मेरे मौला मेरे मौला अली मौला अली मौला अली मौला अली मौला मन कुन तो मौला फली उन मौला तुम्हारा थाम के दामन खुदा के घर में जाऊंगी तुम्हारा थाम के दामन तुम्हारा थाम के दामन तुम्हारा थाम के दामन खुदा के घर मैं जाऊंगी मेरे ऐबों की बस तुम लाज रख लेना मेरे मौला अली मौला अली मौला मेरे मौला मेरे मौला अली मौला मौला मेरे मुला, मन तो मौलाजा अली मौला मल अला मोहम्मद वाल मोहम्मदिन कम इब्राहिम इब्राहिमा इनका हमीद उमजीद मुहम्मदिन मोहम्मदन वाल मोहम्मदन का मब्बारक तला इब्राहिम इब्राहिम इनका हमीद मजीद और शुक्र है आलम का और शुक्रिया आप लोगों का भी कि आप लोगों ने देखने की देखी आपने सुनी और परवरदिगार आलम से दुआ कीजिए कि हमारा कलम जो चले तो उसकी राह में चले पंजतन पाक शहीदान कर बला अलिया कराम अलिया कराम का भी हमारी जिंदगियों में बहुत ज़्यादा असरा पड़ते हैं अगर हम ओलिया के तरफ जाते हैं तो ये बड़ा बड़ी मशहूर कहा, कहावत है किसी बुज़ुर्ग की कि ओलिया की सोहबत में बैठो अब और अगर ओलिया की सोहबत असर ना हो तो उनके जो उनकी ज़िंदगानी गुजरी है सवाह उम्रियां वो पढ़ो इससे दिल की ज़मीन नरम होती है और जब दिल की ज़मीन नरम होती है तो फिर उसमें काश्तकारी अच्छी होती है जहन बड़ी अच्छी काश्तकारी करता है आप भी कोशिश कीजिए कि अपने दिल को के ज़मीन को नरम कीजिए और उसमें अच्छी अच्छी काश्तकारी करे आपका जहन इन फिर इस दुआ के साथ मैं इजाज़त चाहूँगी कि परवरदिगार आलम आप सबको दीन और दुनिया के ख़जाने अता फरमाए आपके घरों के आंगन लहलहाते रहें सदा बहार उनमें क्यारियाँ लगती रहें अल्लाह ताला उनमें बेहतरीन क्यारियाँ फुलवारियाँ बनाता रहे सजाता रहे आपके घरों में नेक रोज़ी उतरती रहे आपकी आल औलाद नेक और साले हो जिन बच्चों की बच्चियों की शादियाँ होनी हैं उन्हें नेक शरीक हयात अता फ़रमाए और आपके ज़िंदियाँ बहुत पुरसकून रहें हर किस्म की बला और आफत से बचाए परवरदिगार आलम इस दो इन दुआओं के साथ खुदा हाफ़िर अपनी मेज़बान को इजाज़त दीजिए अल्लाह हाफिज